गाइस अमीन मैं जब से वीडियो बनाया ना तब से एक ही वॉइस सुन रहा है, ये budgies की वॉइस सुन रहा हूँ। क्या दिक्कत है भाई? देख रहा हूँ क्या कर रहे हैं लोग। अब चुप हो गए, अब चुप हो गए, वैसे चिल्लाने लगेंगे अब। बिल्कुल चुप हो गए, पता नहीं क्या है ये। आवाज़ कर रहे थे कब से, मतलब मैं जब से वीडियो बना रहा था तब से आवाज़ कर रहे थे। और मैं आपको बता दिया था सिनेरियो था सब कुछ। और अब तो नहीं मेरे को दिखाने में कुछ ऐसा खास। चलो भाई ठीक है, बाय गाइस, ओके।